अस्सलाम वालेकुम। इस होंडा सिटी गाड़ी की विंडस्क्रीन वाइपर ब्लेड पुराने होने की वजह से क्रैक, ख़राब और हार्ड हो चुके हैं। इनके दो बड़े डैमेजेस हैं और नुकसानात हैं। इन ख़राब वाइपर ब्लेड से आपकी विंडस्क्रीन पर इस तरह से परमानेंट स्क्रैचेस पड़ जाएंगे और रोशनी और नाइट विजन बुरी तरह से मुतासर होने की वजह से सर में चक्कर और एक्सीडेंट का ख़तरा बढ़ जाएगा। अगर आप होंडा डीलरशिप तब्दीली के लिए जाती हैं तो वो आपसे 3000 चार्ज करेंगे, जबकि आप घर बैठे सिर्फ 300 रुपए में बगैर किसी टूल और महारत के आसानी से खुद तब्दील कर सकते हैं। चलिए आइए 5 मिनटों में सिर्फ 300 रुपए में वाइपर तब्दील करना सिखाता हूँ। सबसे पहले वाइपर आर्म पे लगे ब्लेड को इस तरह से अनलॉक कर लें। वाइपर आर्म को वापस स्क्रीन पर आहिस्ता से रखें। वाइपर आर्म में चूंकि स्प्रिंग लगे होते हैं, ये लोहे के होते हैं और इसको स्क्रीन पर जोर से रखेंगे तो विंडस्क्रीन ब्रेक हो सकती है। वाइपर आर्म को हवा में भी ना छोड़ें, अगर ये नीचे आ गए तो स्क्रीन ब्रेक हो सकती है। ये हाई क्वालिटी रबर ब्लेड सिर्फ 300 रुपए में मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं। देखिए ये कैसे तब्दील करते हैं, बहुत आसान तरीका है। पुराने वाइपर रबर ब्लेड को इस तरह से एक साइड से बाहर निकालें। इसमें लगे स्टील रोड्स को अलग कर लें। इन दोनों स्टील रोड्स को नए रबर ब्लेड के अंदर इस तरह से वापस डालें। एक्स्ट्रा रबर को 1 इंच के फासले से काट दें। फिर इस नए रबर को हुक में डालकर इस तरह से अंदर डालें और आखिर में रबर को इस तरह से स्लाइटली ऊपर की तरफ खींचें तो रबर लॉक हो जाएगा। लें जी, 5 मिनटों में आपकी विंडस्क्रीन वाइपर ब्लेड्स दोबारा एज गुड एज ब्रांड न्यू हो चुके हैं। अगर आप अपने वाइपर को वक्त पे तब्दील नहीं करेंगे तो लेटर और सुनर आपको अपनी विंडस्क्रीन ही तब्दील करवानी पड़ेगी। छोटी गाड़ियों में हज़ारों और बड़ी गाड़ियों में लाखों का खर्चा है। ओरिजिनल विंडस्क्रीन महंगा पार्ट है। ले जी, 3000 का काम सिर्फ 300 रुपये में हो जाता है, कोई भी गाड़ी हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आने वाली मुफीद वीडियो से आपको फ़ायदा हो सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जज़ाकल्लाह।